एक ऐसा YouTube चैनल जिससे आप महीने के 2 लाख रुपए छाप सकते हो और इस पर किसी भी तरह का कॉपीराइट नहीं आएगा। तो जानने से पहले सेव और लाइक कर लीजिए ताकि भूलो ना। सबसे पहले आपको एक नया YouTube चैनल बनाना है। उसके बाद गूगल पर जाकर सर्च करना है pixels.com। अब इस वेबसाइट पर जाकर आपको हाई क्वालिटी वीडियो डाउनलोड कर लेनी है। इसके बाद YouTube लाइब्रेरी में जाएं और कॉपीराइट फ्री म्यूजिक डाउनलोड कर लें। अब आपको किसी भी वीडियो एडिटर ऐप में जाकर उन वीडियो के पीछे म्यूजिक लगाकर थोड़ा बहुत एडिट करके YouTube पर अपलोड कर देना है। और जब आपके 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट हो जाए तो आप YouTube चैनल मोनेटाइज करके अच्छा पैसा कमा सकते हो।